बसमिल्लर आज का जो हमारा सवाल है कि सहाबी किसे कहते हैं ये भी यानी कि याद करने वाली चीज़ है हमें क्योंकि वो सहाबी के बारे में मालूम होगी तो यकीन ये भी हमारे कायद में शामिल है उनके बारे में क्या क़ीदा रखना चाहिए लेकिन फ़िलहाल ये सुन लीजिए सहाबी किसे कहते हैं यार आका हज़र मुहमद मुस्तफ़ा सल्लाम को जिसने जियारत की आपकी और आप पर ईमान लेकर आया या आपकी सोहबत में बैठा और फिर ईमान पर ही उसका खात्मा हुआ वो सहाबी है और जो सहाबी है वो कतई जन्नती है सहाबी के जन्नति होने में कोई शक व शुबा नहीं जो सहाबी है वो जन्नती है और खसूसियत के साथ प्यारे अलैहि आकलीम की वाले ज़ाहरी के बाद आपने जब इस दुनिया से पर्दा फरमाया तो चार जो सहाबा जिनको मुसलमानों का अमीर बनाया गया उनको खलफ़ राशिदीन कहते हैं उन खल्फ़ा राशिदीन में सबसे पहले सईदना अबू बकर सिद्दीक रही और उसके बाद सैदन फ़रूक आलम रदी अल्लाह तैन हो और फिर सैदिन नी रदी तैन हो और फिर मौल कायनत मरतजा शेर ख़ुदा करमल करीम ये मुसलमानों के अमीर बने इन चारों को खलफ राशिदीन कहा जाता है और तो हर सहाबी जो है वह जन्नती है और हमारे सरों के ताज हैं सरकार ने फरमाया मेरे सहाबा सितारों की मानद है जिसकी भी पैरवी करोगे हिदायत पाओगे तो सहाबी जो हैं वो हमारे लिए मशा रहा हैं हम उनको यानी कि जो है किसी को फॉलो करना है तो सहबा कराम अली उम्मीदवान जो हैं उनकी तालीमत को सहबा कराम के अफल को उनके कामों को फॉलो किया जाए तो प्यार सल वम के फरमान के मुताबिक फरमाए मेरे सहबा सितारों की मानद है जिसकी भी पैरवी करोगे हिदायत पाओगे तो सहबा जो हैं हिदायत के सितारे हैं तो उनकी पैरवी करने से दीन दुनिया बेहतर हो सकती है ये भी हमारे लिए अल्लाह करे जो वीडियो है सदक़ा जारिया बने आपको अच्छी लगी है तो फिर दूसरों से शेयर भी कीजिए लाइक भी कीजिए और अपने कमेंट्स भी दीजिए और हो सके तो अगर सब सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक आपने इस चैनल को तो वो भी कीजिए और अच्छी अच्छी नीयतों के साथ इस चैनल को चलाने की दुआ भी कीजिए अल्लाह ताला मेरा और आपका सुनना सुनाना कबूल फरमाए आमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम